दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Oppo A1 के मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले तो उसी सिम वाली जगह पर नाखून या ओपनर वगैरह को साधे यहाँ से आपको रास्ता आसानी से मिल जाएगा और आपका ये बैक कवर आसानी से खुल जाएगा। बैक कवर खोलने के बाद इसके नीचे से कि जितने भी पेज है सारे पेज खोल, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका ये कवर खोल ले तो उसी कवर में आपका लाउड स्पीकर होता है। तो आपने ये पूरा कवर तब्दील कर देना है। कवर तब्दील करने के बाद इस पर दोबारा पेच लगा ले तो आपने वही पेच लगाने हैं, दूसरे पेच नहीं लगाने हैं। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले तो बैक कवर इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।